Good morning, dear students. In our last classes, we have read the chapter, The Purse of Gold. I hope you must have all read it at home and you are able to read the chapter properly. You also must have learned the new words. Spelling sabko learn ho gayi. You know the meanings also. Beta, keep on practicing daily until and unless you are well confident that you have memorized them properly. Right? So today we'll start with the exercises. Our first exercise is tick the correct answers. As you can see, we have been given with two options. Do options di gayi hai har answer ki, and we have to tick the correct one. So our first sentence is, the weaver found a purse with dash. Kaisa purse mila tha weaver ko? With 100 gold coins in it or 200 gold coins in it? It's the first option, 100 gold coins in it. So we will tick that. Next one, the purse that the weaver found belonged to the merchant. We will tick the second option. Then third one, the king decided that the weaver had to return the purse to the merchant or could keep the purse and gold coins in it. Again, the second option. Could keep the purse and the gold coins in it. So, beta, today we'll start some question answers and you will write them in your notebook. Our first question is, where did the weaver find the purse? Weaver ko purse kahan mila? And can you see at the end of the question, there is a question mark. Jab bhi koi question poochte hain, aap prashn poochte hain, to wo khatam hone ke baad, uske baad ek question mark aata hai. Can you see that here? Look here, this is the question mark. जब आप normally कोई sentence लिखते हो तो आप full stop डालते हो बाद में, है ना? जब question होता है, a question is also a form of sentence only, लेकिन question के बाद आप question mark डालते हैं. Okay, so now let's give the answer. Our answer is, the weaver found the purse in the market. Weaver को purse कहाँ मिला था? मार्केट में मिला था. सो द वीवर फाउंड द पर्स इन द मार्केट. व्हेन यू लर्न द आंसर्स यू विल गेट इन द हैबिट टू गिव द फुल आंसर. ओके, पूरे सेंटेंस में आंसर देना सीखेगा बेटा, नॉट इन वन और टू वर्ड्स. लर्न टू गिव द आंसर इन फुल सेंटेंस. और यहाँ आप देख रहे हैं, इस आंसर में हमने सारा क्वेश्चन से ही आंसर निकाला है. देर आर ओनली अ स्लाइट चेंजेस, लाइक इन प्लेस ऑफ फाइंड वी आर राइटिंग फाउंड, है ना? क्योंकि क्वेश्चन में डिड था. दिस ऑल्सो यू लर्न विद प्रैक्टिस एंड इन हायर क्लासेज यू विल लर्न द टेंस ऑल्सो दैट वी वर यूजिंग. सो द वीवर फाउंड द पर्स इन द मार्केट. और जब आपने आंसर दिया, ऑलवेज रिमेंबर यू हैव टू स्टार्ट द आंसर विद अ कैपिटल लेटर एंड एंड विद अ फुल स्टॉप. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज, व्हाट डिड द वीवर आस्क द मर्चेंट फॉर? वीवर ने मर्चेंट से क्या मांगा? क्या मांगा उसने मर्चेंट से? उसने अपना प्राइज मांगा था ना मर्चेंट से. सो हाउ विल बी राइट द आंसर? विल से द वीवर आस्क द मर्चेंट फॉर हिज रिवॉर्ड. द वीवर आस्क द मर्चेंट फॉर हिज रिवॉर्ड. अगेन नोटिस दैट आई हैव स्टार्टेड द आंसर विद अ कैपिटल लेटर एंड इन द एंड आई हैव पुट द फुल स्टॉप. यू हैव टू रिमेंबर दीज थिंग्स, राइट? नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, Where did the weaver go when he did not get his reward? Weaver कहाँ गया जब उसे उसका reward नहीं मिला, जब उसके उसका prize नहीं मिला? कहाँ गया था weaver? The weaver went to the king. The weaver went to the king. So our next question is, who said you must have taken half the coins? You cannot get any reward. ऐसा किसने बोला था कि तुमने इसमें से जरूर हाफ कॉइन्स रख लिए इसलिए तुम्हें रिवॉर्ड नहीं मिलेगा, प्राइज नहीं मिलेगा? Who said so? The merchant said so. Okay, हम बहुत बड़ा आंसर नहीं लिखेंगे, we'll just write the merchant said so. मर्चेंट ने बोला था ना? Fine. And again in the end you have to put the full stop. So beta, you'll write these questions and answers in your notebook. You'll learn them. You'll practice them. Okay. Learn karke mama ko test do. Har roz ek ya do question ka test do. Daily do that.
In the same way, like you are doing your reading practice, you are giving dictation, right? In the same way, you will learn these questions. और मम्मा को हर रोज एक या दो questions learn करके उनका test देंगे, जब तक आपको सारे answers अच्छे से learn नहीं हो जाते हैं. Fine? Let's move on. Now, in this exercise, you can see there is a phonic junction. Junction मतलब जब कहीं दो तीन चीजें मिलती हैं. Now you remember ना, we are sitting in the train of knowledge, right? Train में बैठे हैं हम और knowledge की journey पे जा रहे हैं. So this is the phonic junction where you are going to understand the sounds. Different words हम read करेंगे, उनकी sounds पढ़ेंगे. So here we are going to read the words which end with the A sound, A-Y. जब A और Y आता है बेटा किसी भी वर्ड के एंड में, देन वी ऑलवेज यूज द साउंड ए, ए साउंड. फॉर एग्जाम्पल, लेट अस रीड द फर्स्ट वर्ड बे, बे, बी ए वाई, बे. बे मीन्स, बे क्या होता है? बे एक लैंड होती है, ठीक है, समुद्र के पास एक लैंड होती है जो थोड़ा अंदर की तरफ चली जाती है और उसके अंदर थोड़ा पानी चला जाता है तो वो सर्कुलर लैंड बन जाती है, दैट इज नोन एज बे. ओके, बे. नेक्स्ट वर्ड इज क्ले, क्ले, क्ले. यू ऑल लव टू प्ले विद क्ले, यस और नो, राइट? नेक्स्ट वर्ड इज डे, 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 दिन. इट्स डे टाइम, गेट अप, राइट? नाउ नेक्स्ट वर्ड इज हे, हे. हे मीन्स ड्राइड ग्रास, जो सूखी हुई घास होती है उसको बोलती है हे. द काउज आर ईटिंग द हे. ओके, नेक्स्ट वर्ड इज मे, मे, मे. नाउ मे इज अ मंथ ऑल्सो, आई वॉज बोर्न इन द मंथ ऑफ मे, है ना, मंथ का नाम भी है. और मे आप ऐसे भी यूज करते हैं, डू यू रिमेम्बर मे आई कम इन, हमने किया था ना कॉन्वर्सेशन में. वेन यू वॉन्ट टू टेक परमिशन यू से मे आई कम इन, या आई मे डू दिस, राइट? मे, दैट इज मे. नाउ नेक्स्ट वर्ड इज प्ले, प्ले, प्ले मीन्स खेलना. आई वॉन्ट टू प्ले फुटबॉल. ओके, नेक्स्ट वर्ड प्रे, प्रे, प्रे मीन्स भगवान जी की पूजा करना. आई प्रे डेली, आई प्रे इन द मॉर्निंग. ओके, नेक्स्ट इज रे, रे, रे मीन्स किरण. द सन रेज आर गोल्डन, द सन हैज गोल्डन रेज. ओके, द सन रेज आर फॉलिंग ऑन द हट, एनीथिंग यू कैन से, राइट? रे. देन स्टे, स्टे, स्टे मीन्स ठहरना, रुकना, राइट? प्लीज स्टे, डोंट गो अवे, राइट? स्टे. तो देखिए यहाँ पर अभी मैम ने एक और वर्ड बोला अवे. अवे में भी आप देख रहे हैं, वेन वी राइट अवे, ए डब्ल्यू ए वाई, इट्स नॉट रिटन हियर, बट अवे ऑल्सो हैज द सेम साउंड एंड इट इज द स्पेलिंग्स आर ए डब्ल्यू ए वाई, राइट? सो नेक्स्ट वर्ड इज ट्रे, ट्रे, ट्रे सबको पता है, राइट? आई एम गोइंग टू सर्व द ग्लासेस इन द ट्रे, पे फॉर द ट्रे. नाउ इन पे, पे, पे एक अलग से वर्ड है, पी ए वाई, पे. देयर ऑल्सो यू कैन सी दैट द वर्ड्स यूज आर पी ए वाई, अगेन ए वाई इज यूज, सो दैट्स वाई ए साउंड. सो दे आर डिफरेंट वर्ड्स, यू कैन फाइंड डिफरेंट वर्ड्स. जब आप रीडिंग करेंगे या सोचेंगे, आपको बहुत सारे वर्ड्स अभी मतलब ध्यान आएंगे. जैसे अभी मैम ने आपको पे बताया, अवे बताया, राइट? यू कैन फाइंड मेनी वर्ड्स, दोज आर नॉट गिवन हियर, बट दे एंड विद द ए साउंड, राइट? नाउ वील डू एन एक्सरसाइज रिलेटेड टू दिस. ओके चिल्ड्रेन, नाउ वी हैव टू यूज द वर्ड्स दैट वी हैव जस्ट लर्न्ड एंड फिल इन द ब्लैंक्स. The children want to dash here. क्या आएगा यहाँ पर, सोचिए. The children want to stay here. Stay here मतलब यहाँ रुकना चाहते हैं. The children want to stay here and dash in the and play in the hay. And play in the hay
टिल द डे एंड्स। अब देखिए इसको दोबारा रीड करते हैं और इसका सेंटेंस का मीनिंग समझते हैं। द चिल्ड्रन वॉन्ट टू स्टे हियर एंड प्ले इन द हे टिल द डे एंड्स। क्या मतलब हुआ कि बच्चे यहाँ रुकना चाहते हैं और हे में सूखी घास में खेलना चाहते हैं जब तक कि दिन खत्म नहीं हो जाता। ओके, नाउ लेट्स मूव ऑन। नाउ दिस इज अ वर्ड कोच। वर्ड कोच, कोच यहाँ पर कोच क्या है बेटा? आपको मालूम है ट्रेन के जो अलग अलग डिब्बे होते हैं उनको बोलते हैं डिफरेंट कोचेस, राइट? सो दिस इज अ वर्ड कोच वेयर वी आर गोइंग टू लर्न द डिफरेंट वर्ड्स। यू ऑल हैव डन अबाउट द हेल्पर्स, कम्युनिटी हेल्पर्स किया था हमने EVS में, यस और नो? सो यू ऑल नो अबाउट दैट। नाउ वी विल जस्ट फिल इन द आंसर्स। द फर्स्ट वन, अ पर्सन हु बेक्स केक्स इज कॉल्ड अ डैश। So a person who bakes cakes, chocolates, what is that person known as? The answer will be baker. Baker. Second one, a person who stitches clothes is called a tailor. A person who stitches clothes is called a tailor. Okay? Now, a person who repairs shoes is called a cobbler. A person who repairs shoes is called a cobbler. A person who cuts men's hair is called a men's hair. आदमियों के जो बाल काटते हैं उसको क्या बोलते हैं? Barber. Barber. The last one. A person who grows crops is called a dash. Tell me the answer now. Farmer. Farmer. A person who grows crops. Crops क्या होती है बेटा? फसल है ना, जो हम जितना भी अनाज खाते हैं, गेहूं, चावल, ये सब फसल में आता है, तो जो इनको उगाते हैं उसको क्या बोलते हैं? Farmer. Now you have to learn all these things, beta. Do practice daily, right? And that's all. Bye-bye. Take care.